दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हमदर्द जोशीना कफ सिरप के बारे में, जो कि पूरी तरह से आयुर्वेदिक सिरप होती है और इसका जो रिस्पॉन्स होता है वो भी काफ़ी अच्छा रहता है। ये सिरप खांसी को तो ठीक करती है, साथ ही अगर छाती में जकड़न हुई है तो उसको भी कम करती है और साथ ही अगर जुकाम है, नज़ला है तो वहाँ पर भी ये आराम देती है। बात करें इसके डोज की तो इसे एडल्ट में 10 ml सुबह शाम और बच्चों में इसे जो है 5 ml सुबह शाम दिया जाता है और इसको जो है हल्के गर्म पानी के साथ में लेना होता है। ये एक आयुर्वेदिक सिरप होती है तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स जो है ना के बराबर होते हैं।